लड़का रिया को उठाकर कार में ले जाता है और कार में बैठ जाते हैं। लड़का घर लेकर जाता है और लड़का रिया के हाथ पर दवाई लगता है। लड़का बोलता है क्या दर्द हो रहा है? रिया बोलती है दर्द हो रहा है और लड़का पानी पीने के लिए रिया को देता है। रिया सही जहाँ रिया पानी पीती है तभी रिया की नजर गुड़िया पर पड़ता है। गुड़िया को लेने के लिए रिया उठ जाती है तभी लड़का पकड़ लेता है और लड़का रिया के साथ किस करने लगता है। रिया कपड़ा लेकर जा रही थी तभी वह लड़की बोल देती है तो रिया रुक जाती है और वह लड़की पैसा और गुड़िया लेकर रिया के पास जाती है। वह लड़की रिया को पैसा देती है और वह लड़की बोलती है तुम यहाँ से चली जाओ। वह लड़की गुड़िया को दिखाती है रिया तो वह लड़की गुड़िया को नीचे गिरा देती है और लड़की बोलती है यह गुड़िया उठाओ और यहाँ से चली जाओ। रिया गुड़िया को उठाकर वहाँ से चली जाती है और लड़का कोट पहन रहा था तभी वह लड़की लड़का के रूम में जाती है।